हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम लोग करने वाले हैं लॉजिटेक पॉप मैकेनिकल कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमें चाहिए हमारा पैकेज। तो ये आ चुका है हमारा पैकेज। तो चलिए इसको खोलते हैं। तो हमारा कुछ ऐसा आ चुका है। इसके अंदर काफ़ी सेफ्टी के साथ इन्होंने पैक करा है। तो चलिए अब इसे खोलते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बॉक्स कुछ ऐसा है, और आप पैकेजिंग में ही देख सकते हैं बाहर कि इसमें ये लोग प्रोवाइड करेंगे कई सारे इमोजीज जो कि आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब इस बॉक्स को खोलते हैं। तो हमारा निकल आया है कीबोर्ड ऐसे कुछ पैकेजिंग में। तो चलिए अब हम इसे खोलते हैं। तो ये आ गया है हमारा कीबोर्ड। तो ये आपको कैसे लगा? तो ये है हमारा पिंक कलर का कीबोर्ड। तो इसमें कुछ ऐसी साउंड आती है जब हम टाइप करते हैं। तो और यहाँ पे लगे हैं इमोजीज जैसे कि आपको दिखाया गया था पैकेजिंग में। तो ये हमारा कीबोर्ड। ज़रूर बताइएगा ये कैसे लगा आपको। चलिए बाय गाइस।